तो ये GoPro जो है हेलमेट पे माउंट कर देते हैं, इसके लिए मैंने ये लगाया हुआ है यहाँ पे माउंट। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये इस तरह करके इसके अंदर लग जाता है, ठीक है। और फिर जो है स्क्रू लगा देते हैं टाइट करके ताकि हिले ना। तो मैं कोशिश ये करूँगा कि आपको स्पीडोमीटर नज़र आता रहे और मेरा फेस आगे हो, तो कैमरा थोड़ा सा नीचे होगा। रोड देख के आपने क्या करना है, ठीक है, रोड तो मैंने देखनी है। ओके, तो ये यहाँ पे लग चुका है, ठीक है। एक कैमरा यहाँ पे होगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अबाद अहमद खान। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आई एम बैक विद अनदर वीडियो। और आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं पब्लिक की डिमांड पे YBR 125 2022 मॉडल का स्पीड टेस्ट। मेरा नहीं ख्याल 22 मॉडल का स्पीड टेस्ट किसी ने पहले किया है अभी तक, तो अगर किसी ने पहले किया हुआ है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरा पहला ही टेस्ट है। तो पहले भी मैं स्पीड इसकी चेक कर चुका हूँ। मैं आपको रफली बता देता हूँ कि ये जो है सीधी रोड पे 105 तक जाता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा पुश हो गया तो 10 तक पहुंच जाएगा, नहीं पहुंचता, वरना 110, ठीक है, सीधी रोड पे। और थोड़ी स्लोप आए, ठीक है, रोड नीचे की तरफ हो तो ये ऑलमोस्ट 115 से ऊपर भी चला जाता है, ठीक है। 7th एवेन्यू पे मैं इस टाइम पे खड़ा हूँ, ठीक है। ये रोड अगर आपने देखी हुई तो आपको इसका बेहतर पता होगा। ये रोड यहाँ से सीधी जा रही है, ठीक है, और आगे से ऊंचाई है, फिर इससे आगे फिर स्लोप है, नीचे जा रही है, सही है। तो आई डोंट नो इसको फेयर कह सकते हैं या नहीं, लेकिन एक तरह से फेयर ही है कि सीधी रोड पे भी टेस्ट हो रहा है, फिर ऊंचाई पे भी टेस्ट हो रहा है, और फिर नीचे जाते हुए भी टेस्ट हो रहा है। तो आपको पता चल जाएगा कि यार क्या डिफरेंसेस है। वो मैं मेंशन करूँगा कि मैं इस टाइम सीधी रोड पे हूँ या ऊंचाई पे जा रहा हूँ, ठीक है। इस टाइम मैंने ये रोड इसलिए चूज़ किया क्योंकि इस टाइम बिल्कुल रश नहीं होता। इस पर आप देख सकते हैं कोई इक्का दुक्का गाड़ी जा रही हो तो जस्ट हमने टेस्ट करना है। ये बाइक्स जो हैं स्पीड के लिए नहीं होते, रेसिंग के लिए नहीं होते, ये आपके नॉर्मल यूज़ के लिए बनाए हैं, टूरिंग के लिए बनाए हैं, ठीक है। तो इनका टेस्ट करने का कोई वैसे फ़ायदा नहीं है, सही है। आपने कौन सा रेसें लगानी है इसके साथ, सही है। ये जस्ट पब्लिक डिमांड है। मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि यार इसका स्पीड टेस्ट करो, साउंड टेस्ट करो। इस वीडियो में आपको साउंड टेस्ट भी मिलेगा, ठीक है। हम साउंड टेस्ट करेंगे इसका। एक टेस्ट मैंने सुबह किया जब बाइक बिल्कुल ठंडा होता है, कोल्ड स्टार्ट मैंने किया है, सही है। और एक मैं इसको फुल भगाने के बाद करूँगा, इसके साउंड आपको सुनाऊँगा, तो देखेंगे कितना डिफरेंस है साउंड में, सही है। तो इस टाइम मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस टाइम मैंने हेलमेट पे ये कैमरा माउंट कर दिया, ठीक है। और इसका जो फेस है वो स्पीडोमीटर की तरफ होगा, आपको सारा क्लियर नजर आएगा क्या स्पीड है क्या नहीं है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपना टेस्ट स्टार्ट करते हैं। मैंने स्टैट्स में देखा है कि यार जो वीडियो देख रहे हैं लोग मोस्टली ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ यार, ये तो कोई बात नहीं। आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और लेट्स स्टार्ट आवर टेस्ट। ओके जी, सुबह का टाइम है, मैं फर्स्ट टाइम इसको स्टार्ट करने लगा हूँ। कोल्ड स्टार्ट है, तो देखते हैं कैसा रिस्पांस देता है बाइक। बिस्मिल्लाह। ओके जी, तो थर्ड ट्राई में स्टार्ट हो गया है और अभी इसको थोड़ा टाइम लगेगा गर्म होने में। ओके, जब कुछ ट्राइज के बाद स्टार्ट ना हो तो आपने इसका चोक खींचना है, ठीक है। इस तरह पीछे की तरफ इसको खींचेंगे और फिर ट्राई करना है स्टार्ट करके।
5-10 सेकंड जब बाइक स्टार्ट रहे, थोड़ा सा गर्म हो जाए तो फिर आप इसको वापस बंद कर दें। ओके जी, तो थोड़ा गर्म हो जाए बाइक सही से, फिर मैं आपको इसका साउंड भी प्रॉपरली सुनवाता हूँ और फिर चेक करते हैं इसमें। तो ये बाइक की साउंड है आफ्टर स्पीड टेस्ट, चेक करें। ओके जी, तो साउंड टेस्ट और स्पीड टेस्ट आपने देख लिया है। स्पीड आपने देखी, टॉप स्पीड 118 तक गया मैक्स, ठीक है। 120 तक भी पहुंच जाता शायद, लेकिन आपने वीडियो में ख़ुद भी देखा होगा कि वहीं तक पहुंचा है। और 100 जो है ऑलमोस्ट 19-18 सेकंड में किया उसने, ठीक है। तो काफ़ी ज़बरदस्त है। मैं इसका कंपैरिजन 1 to 5 वगैरह से करके चेक करूँगा कि कितना डिफरेंस है, लेकिन फ़िलहाल यही था। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई है ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। दैट्स इट, अल्लाह हाफ़िज़। Damn, it's gonna be a long night. Yeah.